काय मम्मा, आज हम आपको ट्यूशन पढ़ा रहे। हाँ भांजे। तो फिर पढ़ो मम्मा 1 से 10 तक गिनती। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। मम्मा आपने गिनती तो सही पढ़ दी। अब आप एक काम करो, रंगों के नाम बताओ। देखो मम्मा, जो कौन रंग को गोला है? लाल। और मम्मा, जे कौन रंग के गोला है? नीले। और मम्मा, जो कौन रंग को गोला है? गुलाबी। और मम्मा, जे कौन रंग के गोला है? पीले। अरे वाह मम्मा, आप तो बहुत होशियार हो। लेकिन मोदी जी ने आपको मुख्यमंत्री नहीं बनाओ। साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।